Hello students, welcome on Vigyanansh. You are here with Hardeep Singh and today topic is from the class 7th wind, storms and cyclones, and we will concentrate only on the thunder and the thunderstorm. So with a big smile on your face and positive attitude, let's start to learn it. First of all, what is thunder? Thunder है क्या एक्चुअली? जब कभी बिजली चमकती है, गरजती है तो उसके साथ एक गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई देती है। वो जो गड़गड़ाहट की आवाज़ है वो है थंडर, और जो आपको बिजली चमक रही है वो क्या है? लाइटनिंग। ये आवाज़ क्यों आती है, हम उसके ऊपर काम करेंगे आज। हम पहले तो ये पढ़ चुके हैं कि जो आवाज़ है तब पैदा होती है जब किसी चीज़ में कंपन होता है, जब वहाँ वाइब्रेशंस होती हैं, किसी के पार्टिकल जब कांपते हैं तभी साउंड पैदा होती है। हमारे गले में वोकल कॉर्ड्स हैं, वो कांप रही हैं तो आवाज़ पैदा हो रही है। जब ड्रम बजाते हैं तो ड्रम कांपता है तो आवाज़ पैदा होती है। लेकिन थंडर में क्या चीज़ कांप रही है? जब बिजली चमक रही है तो क्या चीज़ कांप रही है कि यहाँ पे थंडर पैदा हो? तो थंडर क्यों पैदा होती है, हम इसकी बात करते हैं। अगर हमने पिछले वीडियो में देखा कि चार्जेस, इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो एक बादल से दूसरे बादल की ओर मूव करते हैं। तो जब एक से दूसरे बादल की ओर मूव करते हैं तो हमने ये भी पढ़ा कि जो एयर होती है उसके आसपास की, वो पहले तो क्या होती है? इंसुलेटर। गर्म होके क्या हो जाती है? जब उसमें से इलेक्ट्रिसिटी क्रॉस कर रही है, वो कंडक्टर बन रही है, गर्म हो रही है। तो अब आपने ये भी पढ़ा है इस पिछले वीडियोस में कि जब एयर गर्म हो जाती है तो वो हल्की हो जाती है। हल्की होके ये अपवर्ड मूव करती है, ऊपर की ओर जाना शुरू कर देती है। जैसे जैसे ये ऊपर जाएगी, ऊपर जाके क्या हो जाएगी? ठंडी हो जाएगी। ठंडी होके फिर से भारी हो जाएगी। नौ, फिर ये डाउनवर्ड मूव करेगी, फिर ये नीचे की ओर चल पड़ेगी। नीचे जाती जाती फिर से क्या हो रही है? अगर अगेन रेपिटेशन ऑफ थंडर इज देयर, बार बार यही प्रोसेस चल रही है, तो निचले वाली जो हवा गर्म है वो फिर से एनर्जी देती है, ये फिर ऊपर। तो इससे क्या हो रहा है कि लगातार एयर के जो पार्टिकल्स है वो मूव कर रहे हैं और उनकी मूवमेंट से वाइब्रेशन होती है और वो दैट प्रोड्यूस द थंडर, तभी पैदा होती है। लेकिन लिखेंगे कैसे? थंडर इज कॉल्ड बाय द लाइटनिंग विच इज इसेंशियली अ स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्लोइंग बिटवीन और विद इन द क्लाउड। हमने पढ़ा था कि जब भी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करती है, ये या तो एक क्लाउड्स के बीच में होती है या क्लाउड और ग्राउंड के बीच में होती है। द एयर सराउंडिंग द इलेक्ट्रॉन स्ट्रीम, जो ऊपर से नीचे को लाइटनिंग आ रही है, उसके पास की जो हवा वो हीटेड हो जाती है टू एज हॉट एज 50,000 डिग्री फ़ारेनहाइट। आप सोचिए 50,000 डिग्री फ़ारेनहाइट तक गर्म हो जाती है। तो ये सन के सरफेस से लगभग अंदाज़ा लगा सकते हैं 3 टाइम्स हॉटर होती है। जब ये इतनी हीट अप हो जाती है तो स्थिति क्या आ जाती है? ये जो सुपर हीटेड एयर है, ठीक है, क्या हो जाती है? ऊपर से मैंने बताया क्या गर्म होकर ऊपर गई, ऊपर जाके क्या हो जाती है? दिस अगेन कूलिज, ये ठंडी होनी शुरू हो जाती है। और ठंडी होकर बीच में एक जगह ऐसी बन जाती है जिसको हम रेजोनेटिंग ट्यूब ऑफ पार्शियल वैक्यूम कहते हैं या लाइटनिंग पाथ कहते हैं। जहाँ से लाइटनिंग जा रही है उसके बीच में खाली जगह आ गई, समझ रहे हैं? जहाँ से लाइटनिंग आई वो जगह खाली होगी, बाकी साइडों से क्या हुई? एयर आ गई। एयर जो है गर्म होकर ऊपर चली गई, तो बीच में एक रेजोनेटिंग वैक्यूम ट्यूब तैयार हो जाती है। अब जो नियर बाय जो एयर है, जो आसपास की हवा है, वो लगातार वाइब्रेट करती है, तो रैपिडली एक्सपेंड करती है, फिर कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो दिस कॉज द कॉलम टू वाइब्रेट, इसलिए पूरे का पूरा जो रेजोनेटिंग कॉलम तैयार हुआ था पार्शियल वैक्यूम का, वो वाइब्रेट करना शुरू हो जाता है, जस्ट लाइक द ट्यूबुलर ड्रम ऑफ द हेड एंड, और इससे क्रैक की आवाज़, गड़गड़ की आवाज़ पैदा हो जाती है। ये है एक्चुअल कारण गड़गड़ होने का। बात समझ आ गई जी कि लाइटनिंग हो रही है, हवा जो है वो क्या हो रही है? उसके पार्टिकल्स गर्म हो रहे हैं, गर्म होकर ऊपर जा रहे हैं। ऊपर जाके जो सुपर हीटेड एयर थी, जिसको मैंने क्या कहा कि सन की जो सरफेस से भी 3 टाइम हॉट है, ऊपर जाके फिर से ठंडी होगी, फिर नीचे एक बीच का सरफेस तैयार होगा जहाँ एयर है ही नहीं। तो सरफेस को क्या कहा गया? दैट इज द पार्शियल वैक्यूम। तो एक वो ट्यूब तैयार होगी और उस वहाँ पे वाइब्रेशन आनी शुरू होगी, ऊपर की हवा नीचे, नीचे की हवा ऊपर। तो इस वाइब्रेशन से जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है, दैट इज अ थंडर। इसको थोड़ा हम समझ भी सकते हैं वैसे, लेकिन ध्यान रखिए कि जैसे जैसे ये हम नीचे जाएंगे और डाउन चल जाएंगे, ये वाइब्रेशन कम होती चली जाती है। और जितनी, लेकिन उससे पहले कई बार वो आवाज़ टकरा के हमारे कानों तक पहुंचती है। जो बार बार टकरा के हमारे कानों तक आवाज़ का पहुंचना, दैट इज कॉल्ड इको। तो एज द वाइब्रेशन ग्रेजुअली डाई आउट, हमें पता है कि वाइब्रेशन ने खत्म हो जाना है, बट द साउंड इकोज जनरेट द थंडर। लेकिन वो साउंड बार बार टकरा के तब तक हमारे पास
एक थंडर की आवाज़ में, गड़गड़ाहट की आवाज़ में पहुंच चुकी होती है। हम इस गड़गड़ाहट की इस इको को 10 माइल्स और मोर डिस्टेंस फ्रॉम द लाइटनिंग, जहाँ कहीं बिजली कौंध रही होती है, यहाँ लाइटनिंग पड़ती है, उससे हम लगभग 10 मील दूर भी इस आवाज़ को या उससे ज़्यादा आवाज़ को भी सुन सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ समझ सकते हैं, हम जानते हैं ऊपर क्लाउड है, ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, नीचे पॉजिटिव, अर्थ पे फिर से पॉजिटिव। अब क्या होता है, बीच वाली एयर हमने पढ़ा, वैसे तो ठंडी एयर क्या है, दैट इज इंसुलेटिंग है, लेकिन चार्जेस में अट्रैक्शन स्टार्ट होगी नेगेटिव पॉजिटिव, तो क्या हुआ, यहाँ पे लाइटनिंग आ गई। जब ये लाइटनिंग स्टार्ट हुई, लाइटनिंग इंक्रीज हुई, तो उससे क्या हुआ, आसपास की एयर जो है वो क्या होगी, गर्म होनी शुरू होगी। अब जो गर्म एयर है वो कहाँ मूव कर रही है, इट मूव अपवर्ड, हमें पता लाइट इन वेट है, और सराउंडिंग जो ठंडी हवा है उस जगह को मूव कर रही है, यह भी हमें पता है। लेकिन जब वो ऊपर गई वो क्या हो जाएगी, वो ठंडी हो चुकी है, क्योंकि ऊपर जाके उसने एनर्जी लॉस कर दी, दैट्स वाई इट मूव डाउनवर्ड। वो यहाँ से फिर से नीचे की तरफ मूव करना शुरू कर देती है, लेकिन इसके स्पेस, इनके बीच का जो स्पेस है, दैट इज अ रेजोनेटिंग ट्यूब तैयार हो गई, एंड दैट रेजोनेटिंग ट्यूब क्या कर रही है, फिर से हवा गर्म हो गई और वो फुट ऊपर चली गई। इसलिए यहाँ पे पूरा ये साइकिल चलता है, इस तरह से थंडर होता है। लेकिन अगर ये थंडर कंटिन्यू रहे, हमने कहा द थंडर ग्रेजुअली डाई आउट्स, धीरे धीरे खत्म हो जाता है, लेकिन अगर ये स्पीड बढ़ती चली जाती है, देन इट चेंजेस टू थंडरस्टॉर्म। तो क्या बन जाता है, थंडरस्टॉर्म। अब देखिए कैसे, कंसेप्ट वही है, व्हेन द वार्म मॉइस्चर राइजेस फ्रॉम अर्थ, हवा से, जो हमारी पृथ्वी है वहाँ से क्या हो रही है, गर्म हवा किसके साथ, वाटर ड्रॉपलेट्स के साथ ऊपर जा रही है, एंड इट रीचेस इनटू द अपर कोल्ड एयर जोन, ऊपर जाके ठंडी, हम जानते हैं जितनी ऊंचाई पे जाते हैं ठंड होती है, तो वहाँ जाके ठंडी जगह पे पहुँच जाती है। द वार्म एयर बिकम कूलर्स, ऊपर जाके ये और ठंडी होगी, विच कॉजेज वाटर वेपर्स टू फॉर्म स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट, ऊपर जाके छोटी छोटी पानी की बूंदें बन जाती हैं, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन कहते हैं, या हिंदी में इसको संघनन कहते हैं। तो संघनन से वो पानी की बूंदें तैयार होगी। अब क्या होगा, वहाँ जो कोल्ड एयर है दैट ड्रॉप्स लोअर इन द एटमोसफियर, देखिए जो नीचे से गर्म हवा गई, हल्की थी, ऊपर चलेगी, ऊपर जाके ठंडी होगी, वाटर ड्रॉपलेट्स बन गए और भारी हो गए, नाउ इट मूव डाउनवर्ड, अब वहाँ से कहाँ को, नीचे को आ रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। लेकिन नीचे से फिर गर्म हवा क्या हो रही है, वार्म सन राइजेस अगेन, वो उसको फिर से गर्म कर रही है, फिर ऊपर घूम रही है। दिस सर्किट ऑफ राइजिंग एंड फॉलिंग एयर इज कॉल्ड कन्वेक्शन सेल। तो जैसे हमने एक एनिमेशन में देखा कि हवा ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है एरोस से, तो यहाँ भी क्या हो रहा है, एयर ऊपर नीचे लगातार चल रही है, दैट फॉर्म ए कन्वेक्शन सेल। तो एक कन्वेक्शन सेल बन जाता है। इफ दिस हैपन्स अ स्मॉल अमाउंट, अगर ये थोड़ी सी मतलब थोड़ा कम अमाउंट में होता है, तो डेफिनेटली ए क्लाउड विल फॉर्म, तो सिर्फ एक बादल ही बनता है इससे। बट इफ दिस हैपन्स विद अ लार्ज अमाउंट ऑफ एयर एंड मॉइस्चर, लेकिन अगर ज़्यादा अमाउंट किसका हो जाता है, एयर और मॉइस्चर आ जाता है, तो इट रिजल्ट इन द लाइटनिंग। हम जानते हैं एक बादल ऊपर है, एक बादल नीचे है, दोनों में आपस में इंट्रैक्शन हो जाएगी, या बादल बड़ा सा बन जाएगा तो उसके अंदर इतने चार्जेस आ जाएंगे दैट हैव टू डिस्चार्ज इट्स स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, जो उसको स्टैटिक, उसके अंदर एनर्जी आई है, स्टैटिक जो नेगेटिव पॉजिटिव चार्जेस आए हैं उसको कहीं तो छोड़ने हैं। तो एट दैट टाइम क्या होता है, लाइटनिंग आ जाती है, और लाइटनिंग और थंडर जब इकट्ठे शुरू हो जाते हैं तो थंडर स्टॉर्म इज फॉर्म्ड। तो उस टाइम पे क्या बन जाता है, थंडर स्टॉर्म की फॉर्मेशन हो जाती है। तो ये ध्यान रखिए, थंडर लाइटनिंग जब इकट्ठे हों और बहुत ज़्यादा अमाउंट में होते हैं, तब उसको हम क्या कह देते हैं, थंडर स्टॉर्म कह देते हैं। तो प्लीज़ पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।